الدين الخالد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. معزز سامعین اکرام، حاضرین جمعہ، بزرگوں اور دوستوں، اور پردہ نشین اسلامی ماؤں اور بہنوں، تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی، عظمت و رفعت اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہمیں، آپ کو، تمام انسانوں کو، تمام مخلوقات کو وجود بخشا، جس نے ہم تمام لوگوں کو مسلمان بنایا، اور بے شمار ان گنت لا تعداد نعمتوں سے مالا مال کیا، ہمیں پیدا ہی نہیں کیا بلکہ پیدا کرنے کے بعد وہ تمام سامان، وہ تمام نعمتیں مہیا کرائی جس کے ذریعے سے ہماری زندگی آسان ہو جائے. درود سلام، رحمت برکت نازل ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام نبیوں پر، تمام رسولوں پر، بالخصوص اس کے سب سے آخری نبی، سب سے آخری رسول، جن کا نامی نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت للعالمین جیسا منفرد خطاب دیا، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی رہنمائی کی اور ایسی رہبری کی کہ وہ خود ایک رہنمائے کامل اور رہبر حقیقی بن گئے، اور ساری دنیا ان کی متبع ہو گئی، جن کی تعلیمات دنیا اور آخرت میں ہر جگہ کامیابی اور کامرانی کی ضامن ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبیوں پر، بالخصوص آخری نبی پر، رحمت برکت نازل فرمائے، درود سلام نازل فرمائے. اللہم صلی وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین وسلم تسلیما کثیرا. حضرات گرامی، جیسا کہ ہم نے نعمتوں کا ذکر کیا، تو نعمتوں میں، جیسا کہ ہم تمام لوگ جانتے ہیں، تمام مسلمانوں کو اس بارے میں علم ہے کہ سب سے بڑی نعمت اور سب سے بڑی دولت اسلام کی دولت ہے، اس سے بڑھ کر کے دنیا میں کوئی دولت نہیں ہے.
जिन लोगों को अल्लाह तबारक व तआला ने दीन अता किया है, भले वो लोग इसको समझे ना समझे, लेकिन जिन लोगों ने जिद्दोजहद करके, कोशिश करके और मुजाहिदा करके दीन को हासिल किया है, वो इसको अच्छे से समझ सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक इस दुनिया की कोई भी नेमत जो हम हासिल किए हुए हैं उसकी इतनी वैल्यू नहीं है, उसकी इतनी अहमियत नहीं है जितनी ज्यादा अहमियत इस्लाम की है। ये बातें हम लोग सुनते हैं, लेकिन एक मर्तबा इस नेमत में गोता लगाइए, इसमें डूबिए, तो आपको एक मर्तबा फिर से नए अंदाज में एहसास होगा कि अल्लाह तबारक व ताला ने आपके ऊपर छोटा मोटा कर्म नहीं किया है, छोटी नेमत अता नहीं की है, बल्कि बहुत बड़ी नेमत अता की है। आज जिस दौर से हम लोग गुजर रहे हैं, उस दौर में आप देख सकते हैं कि इस्लाम कबूल करना चाहने वाले भी नहीं कर पा रहे हैं, ऐसी सी बंदिशें लगा दी गई हैं चारों तरफ से, ऐसे ऐसे जालिमाना कवानीन बनाए गए हैं, सिर्फ इस्लाम के खिलाफ, इस्लाम की दुश्मनी में, मुसलमान की दुश्मनी में ऐसे ऐसे कवानीन और निजाम बनाए गए हैं कि चाह करके भी इस्लाम में दाखिल होना मुमकिन नहीं हो पा रहा है। इसलिए इसका अंदाजा हमें और ज्यादा होना चाहिए। सबसे बड़ी बात जो है वो ये है कि अल्लाह तबारक व ताला दुनिया के अंदर माल दौलत सबको देगा, अल्लाह तबारक व ताला बीवी बच्चे औलाद सबको देगा, उसकी रिस्क की जिम्मेदारी अल्लाह तबारक व ताला उठाएगा। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द इल्ला अलल्लाह रिस्कुहा, जमीन के अंदर जितने भी चाहे इंसान की शक्ल में हो चाहे जानवर की शक्ल में मखलूकात हैं, सारे के सारे लोगों को रिस्क हम देंगे। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द इल्ला अलल्लाह रिस्कुहा, उसका रिस्क अल्लाह के जिम्मे है, नहीं चाहेगा तब भी हम उसको खिलाएंगे। लेकिन ईमान की नेमत का हर एक से वादा नहीं है, ईमान खुशकिस्मती से मिलती है, इस्लाम की नेमत बड़ी खुशकिस्मती से मिलती है। और अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मुकद्दस में यही बात जगह जगह बयान फरमाई है कि इससे बढ़कर के कुछ भी नहीं है। और यही वजह है कि ईमान के जो मुखालिफ लोग होते हैं जैसे कुफार और मुश्किन, उनकी तरदीद भी बहुत जबरदस्त तरीके से की गई है, उनके आमाल की भी तरदीद की गई है और उनके मजहब की भी तरदीद की गई है। किसी को भी अल्लाह तबारक व ताला ने बेहतर नहीं समझा, अच्छा नहीं समझा, यहां तक कि अगर वो दुनियावी जिंदगी में कुछ अच्छा काम कर रहे हैं, मसलन सोशल सर्विसेज कर रहे हैं, दीन का काम नहीं कर रहे हैं लेकिन दुनियावी काम बहुत कर रहे हैं, लोगों की भलाई का काम कर रहे हैं, खिला रहे हैं, पिला रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद अगर ईमान नहीं है तो उनकी नेमतों का बदला दुनिया ही में दे दिया जाएगा, आखिरत में उन्हें कुछ नहीं मिलने वाला है, आखिरत में उन्हें कुछ भी नहीं मिलेगा। क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया कि कोई भी इंसान हो, मिन जकर इन औ उनसा, चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो, अगर वो नेक काम कर रहा है या नेक काम कर रही है, वह हुआ मुमिन, इस शर्त के साथ साथ कि वो मोमिन हो। सिर्फ नेक अमल का जिक्र है, वमन यअमल मिन सालिहात, कि जो शख्स भी नेक अमल करेगा, मिन जकर औ उनसा, चाहे वो इंसान, चाहे वो मर्द में से हो चाहे वो औरत में से हो, वह हुआ मुमिन, लेकिन वो मोमिन होना चाहिए। अगर वो मोमिन होगा तब उसके बाद अल्लाह तबारक व ताला उससे वादा फरमाता है, फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, उसकी जिंदगी भी बड़ी पाक हो जाएगी, और वलनजज़ियन्नहुम, उनको हम बेहतरीन बदला देंगे आखिरत के एतबार से। तो ईमान को शर्त लगाया गया है, अगर ईमान को हटा दिया जाए तो कितना भी अच्छे से अच्छा काम करने वाला इस दुनिया तक अच्छा रहेगा, मरने के बाद वो अच्छा नहीं रहेगा। मेरे भाइयों, इस ईमान के लिए बहुत ज्यादा मेहनत और कोशिश हुई है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखिए, आज हम लोग ईमान तो हासिल किए हुए हैं, चाहे बाय बर्थ हमें ईमान मिला हो, चाहे अल्लाह तबारक व ताला की फजलो करम से हमें ईमान नसीब हो गया हो, लेकिन इसके बावजूद हम तमाम लोगों को ईमान और इस्लाम की वो कदर नहीं है जो कदर होनी चाहिए। और बहैसियत मुसलमान, बहैसियत मोमिन होने के जो काम हमें करने चाहिए, हम वो काम नहीं कर रहे। जब आप मक्की जिंदगी पर नजर डालेंगे, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पर गौर करेंगे, सहाबा इकराम की जिंदगी पर गौर करेंगे, तो हम लोग अपने आप को बिल्कुल अलग थलग पाएंगे उन लोगों की जिंदगी के एतबार से। लगेगा ही नहीं कि हम लोग दीन का कोई काम कर रहे हैं, लगेगा ही नहीं कि हम वही नबी के मानने वाले हैं, उसी सहाबा इकराम के नक्शे कदम पर चलने वाले हैं, नहीं इसका एहसास हो पाएगा।
क्योंकि हम वो काम नहीं कर रहे हैं। एक बहुत बड़ा काम जो आपको दिया गया है बहैसियत मुसलमान, वो है अद्दिफा अनिल इस्लाम, यानी इस्लाम की हिफाजत करना। इस्लाम की हिफाजत करना, इस्लाम पर आने वाले एतराजात का अच्छे अंदाज में, हिकमत भरे अंदाज में और बगैर किसी फितने फसाद के किए हुए, यानी अमन अमान के माहौल में उसका जवाब देना, एक मुसलमान की यह बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। लेकिन अभी हम लोग का हाल ऐसा हो चुका है कि हम लोग इस्लाम के ऊपर उठने वाले एतराजात पर भी बिल्कुल बहरे और गूंगे हो गए, जो कि नहीं होना चाहिए। पहले ऐसा नहीं होता था, लेकिन अब ऐसा दौर देखने को मिल रहा है कि अब यह भी हम देख रहे हैं। हर तरफ से तो हम मायूस हो चुके हैं नेक आमाल के एतबार से। हमारी शादी वगैरह देखिए, कहीं से नहीं लगता कि हम मुसलमान, सिर्फ कपड़ा पहन करके और इजाबो कबूल की रस्म अदा करके और कबूल है, हाँ कबूल है, ये सिर्फ करके हम सोचे कि हमने मुसलमान होने का हक अदा कर दिया, तो ये हमारी आपकी गलती है। हम अपने शादी वगैरह के पूरे आमाल को देखेंगे, पूरे प्रोसेस को देखेंगे, तो हम समझ में आएगा कि हम सुन्नत के हिसाब से नहीं चल रहे। कोई भी हो, चाहे हम हो, हमारे घर के लोग हो, चाहे आप हो, आपके घर के लोग हो, सब के सब इसमें एक है। हमें जो सुन्नत बताई गई थी, जो तरीका बताया गया था, उस तरीके से हम कोसों दूर हो चुके हैं। चाहे हमारे पास इल्म हो चाहे ना हो, चाहे हम इल्म से रोशनास हो, हमारे पास इल्म हो, हम पढ़े लिखे हो चाहे पढ़े लिखे ना हो, सब इसमें बराबर हो चुके हैं। हमारे नमाज रोजे का हाल देखिए, हमारे बच्चों की तरबियत देखिए, इसी तरीके से आप दीन के फैलाने का काम देख लीजिए। कोई भी काम आप देखिए, तो हम बस सिर्फ जाहिरी मुसलमान बन करके रह गए, और इतनी मुसीबतें जो आ रही हैं और जालिम बादशाह हमारे ऊपर मुकर्रर हो रहे हैं, इतनी लंबी मुद्दत तक जो हुकूमत कर रहे हैं हमारे ऊपर, उसकी बहुत बड़ी वजह यह है क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने वादा किया है दीन की मदद पर, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे, यानी अल्लाह के दीन की मदद करोगे तो तुम्हारी मदद होगी। हम अल्लाह के दीन की मदद करना नहीं चाहते, हम अल्लाह तबारक व तआला पर होने वाले एतराज तक पर हम खामोश रहना चाहते हैं, हम कुरान के ऊपर होने वाले एतराजात पर भी हम खामोश रहना चाहते हैं, हम हर चीज पर खामोशी इख्तियार करेंगे और ये सोचे अल्लाह ताला हमारी गैब से मदद कर दे। हम दिन रात दुआ करें तहज्जुद में उठ करके, या अल्लाह हमारी गैब से मदद कर दे। कैसे गैब से मदद होगी? आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं रह गई, हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं रह गई? अगर कोई जिम्मेदारी नहीं रह जाती तो सबसे ज्यादा आराम करने वाली शख्सियत होती तो रसूल की होती। सबसे ज्यादा आराम की जिंदगी गुजारने वाली अगर कोई शख्सियत होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी होती, आपकी शख्सियत होती और आपके मुत्तबीन जो अव्वल दर्जे के यानी सहाबा इकराम उनकी होती। लेकिन आप बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देख लीजिए, आप खब्बाब इब्ने अरत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देख लीजिए, सिर्फ वाकया सुनने के लिए रह गया है, सिर्फ वाकया बयान करने के लिए रह गया है, सिर्फ हम लोग आएंगे एक रस्मी तौर पर सुनेंगे चले जाएंगे, यही सबके लिए अब कुरान हदीस की तालीमात रह गई है। हमने उससे क्या सीखा है? हमारी जिंदगी में कितना इनकलाब आया है और हमारी जिंदगी में कितनी तब्दीली आई है, ये कौन सोचेगा? इस पर कौन गौर करेगा? हजरत अम्मार यासिर, यानी अम्मार और हजरत यासिर रजी अल्लाह तआला, इन लोगों के वाकयात कितने दर्दनाक हैं। हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा, उनको कत्ल कितने दर्दनाक तरीके से किया गया। ये सब क्या था? ये सब ईमान था, इस्लाम पर चलने की सजा थी, ये सब इस्लाम कबूल करने की सजा थी। लेकिन डिगे नहीं, हिले नहीं। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कुछ नहीं कर पाते थे, कहते थे या आला यासिर सबरन आला यासिर, ए आले यासिर सब्र करो, इन्ना मौईदकुमुल जन्ना, तुम्हारा जन्नत से वादा, तुम जन्नत में जाओगे। लेकिन उसके साथ साथ उनको यह भी बताया गया था कि अपनी जान और माल जहां तक हो सके अल्लाह के दीन को सरबुलंद करने के लिए कुर्बान करो, जहां तक मुमकिन हो, जहां तक हो सके, यह भी उनको दर्श दिया गया था। कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह तौबा में एक जगह इशारा फरमाया कि इन अल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बि अन्न लहुमुल जन्ना, बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिन की जान और मोमिन के माल को जन्नत के बदले में खरीद लिया है। ये खरीदने का इश्तरा का लफ्ज इस्तेमाल किया है और इश्तरा का लफ्ज वाज़े तौर पर खरीदने के माने में आता है। जैसे हम आप कारोबार करते हैं या नौकरी वगैरह करते हैं, हम कुछ सर्विस देते हैं उसके बदले में कुछ हम लेते हैं,
तो ये एक दूसरे के मालिक हो जाते हैं, जो सर्विस दिया आपने या जो माल बेचा आपने उसका वो मालिक हो गया, उसके बदले में हमें जो मिला हम उसके मालिक हो गए। अब वो हमसे छीन नहीं सकता, और हम उसका सामान जो हमने उसको बेचा है हम छीन नहीं सकते। उसी तरीके से जान और माल ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कब का खरीद ली है, अभी उस पर सौदा नहीं होना है। अगर आप मोमिन हैं, अगर आप मुसलमान हैं, आपका वक्त, आपकी जान, आपकी माल, आपकी खुशी, आपकी गमी, हर चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहले ही उसका सौदा कर लिया है। अब होगा वही जो अल्लाह ताला चाहेगा, और आपको उसका इस्तेमाल वैसा ही करना है जैसा अल्लाह ताला चाहता है। वरना अगर नहीं करते हैं, अगर नहीं करते तो उसके बारे में भी अल्लाह ताला ने फरमा दिया, उस पर भी खामोशी इख्तियार नहीं की कि हमारा नबी मार खाया, हमारे नबी के गले में चादर डाली गई, खींची गई, आंख बाहर आने लगी, गले में इतना जबरदस्त फंदा और इतनी जबरदस्त घुटन महसूस हुई आपके कि आंख बाहर निकलने लगी। ये सब मक्के के वाकयात है, मक्का मुकर्रमा के अंदर जो वाकयात हुए मक्की जिंदगी में, आप उन वाकयात को पढ़िए, आपका ईमान ताजा होगा। और आज के जमाने के जो मसाइल हैं और जो आजमाइशें हैं वो आपको कुछ भी नहीं समझ में आएगी, वो आपको लगे बड़ी हल्की है, हम तो फिर भी बहुत बेहतर हैं। जब आप पढ़ेंगे मक्की जिंदगी के हालात को तब आपको समझ में आएगा मुसलमान होने की क्या कीमत चुकानी पड़ती है, ईमान होने की क्या कीमत चुकानी पड़ती है। वो आपको वो सब पढ़ने से समझ, हम तो मुताला करना छोड़ चुके हैं, हम स्टडी करना छोड़ चुके हैं, हमारी लाइब्रेरियां धूल फाक रही हैं, हमारे औकात कहां गुजर रहे हैं वो तो हम भी जान रहे हैं, आप भी जान रहे हैं, कुछ खोल के बयान करने की जरूरत नहीं है। हालात ऐसे हो चुके हैं कि गैर मुस्लिमों की जानिब से पैदा होने वाले हर हर फितने के हम शिकार होते चले जा रहे हैं, हमारे घर की इज्जत आबरू भी गैर मुस्लिम लेकर के चले जा रहे हैं, और हम आंख देख रहे हैं क्योंकि कुछ नहीं कर सकते। हम वक्त रहते ना तरबियत कर पा रहे हैं अपनी औलाद की, हम वक्त रहते ना तो उनको फितने फसाद से बचा पा रहे हैं। हमारे घर की बच्चियां, हमारे घर के लड़के स्कूल कॉलेज जा रहे हैं, कब आ रहे हैं कब जा रहे हैं हमसे कोई मतलब नहीं है। वो बोल दी जा रहे हैं कोचिंग सेंटर, हाँ जाओ कोचिंग सेंटर, कब आना है कब नहीं आना है कोई हिसाब किताब नहीं, कोई लेखा जोखा नहीं, सब चीज में हम बहरे गूंगे हो चुके हैं। तो फितने ऐसे ही नहीं अपनी जड़ जमा रहे हैं। तो आप मक्की जिंदगी को देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंख निकली, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दंदान मुबारक शहीद हुआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखसार पर चोट आई, हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को रेत पर लिटाया गया और अंदर की चर्बियां टिकलती थी, खून निकलता था, खून जल जाता था, उसके बाद चर्बियां निकलती थी, चर्बियां टिकल जाती थी, कितना हमने सहा है, हम लोगों ने कुछ भी नहीं सहा। अल्लाह तबारक व तआला सूरह बकरा में इरशाद फरमाता है जब ऐसे हालात पैदा होते थे पहले के जमाने में और अब के जमाने में, तो कहते थे मता नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद कब आएगी, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नत वलम्मा यातिकुम मसलुल लदीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बासा वद्दर्रा वज़ुलज़िलु। तुम कहते हो जन्नत में चले जाएंगे, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नत, जन्नत में चले जाओगे बड़ी आसानी के साथ, वलम्मा यातिकुम मसलुल लदीना खलौ मिन क़ब्लिकुम, लेकिन तुम्हारे ऊपर ऐसे मसाइल अभी नहीं आए हैं, ऐसी आजमाइशें नहीं आई हैं, ऐसे अजाब नहीं आए हैं जो आजमाइशें तुम्हारे से पहले के लोगों पर आ चुकी है। मस्सतहुमुल बासा वद्दर्रा, परेशानियां तकलीफें आजमाइशें उनको घेर लेती थी, उसी में वो बिलबिला जाते थे, वज़ुलज़िलु हिला दिए जाते थे, हत्ता यकूल रसूल वल्लज़ीन आमनु मअह, यहां तक कि रसूल तक बोल देता था, यहां तक कि उनके साथ रहने वाले अहले ईमान वो भी बोल उठते थे मता नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद कब आएगी। लोहे की कंघियों से जलती हुई अंगार भरा हुआ है, जलती हुई अंगार की तरह उसमें कलर उसका जो अंगारे का होता है वो दिखाई दे रहा है, और उसके पीट को गोश्त पोश्त को नोचा जाता था, जिंदा इंसान को जमीन में धसा दिया जाता था, दफन कर दिया जाता था सिर्फ गला छोड़ करके, और उसके बाद एक बड़ा आरा लाया जाता था और उस आरे को गले पर लगाया जाता था, धड़ अंदर ही है और गर्दन बाहर लुढ़क गई अलग होकर के, यानी इंसान जो है तड़पे तो तड़प भी ना सके, ऐसे अजाब दिए जाते थे, ऐसी तकलीफें दी जाती थी। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि अगर तुम हमारे दीन का काम नहीं करोगे, अगर तुम हमारे दीन को नहीं पहुंचाओगे लोगों तक, और दूसरी बात यह कि हम अपने मफहूम में यह भी कह सकते हैं दिफा अगर नहीं करोगे, यानी दीन का दिफा नहीं करोगे, दीन पर होने वाले एतराजात का अच्छे अंदाज में अगर उसको क्लियरिफाई नहीं करोगे, उसका जवाब नहीं दोगे, तो ऐसी सूरत में क्या होगा,
ऐसी सूरत में हम तुम्हें हटा देंगे। मैं यर्तद्द मिनकुम अन दीनी, जो भी तुम में से हमारे दीन से मुर्तद हो जाएगा। मुर्तद सिर्फ ईमान का इर्तदाद नहीं होता बल्कि अमल का भी इर्तदाद होता है। अमली तौर पे भी हम बिल्कुल बिल्कुल जो है जीरो डिग्री पर आ जाए तो वो भी इर्तदाद है। कहा वमन यर्तद्द मिनकुम अन दीनी फसौफ यातिल्लाहु बिकौम, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे मुर्तद होने की फिक्र नहीं करेगा बल्कि अल्लाह तबारक व तआला एक ऐसी कौम को लाएगा, तुम्हें छोड़ देगा अल्लाह तबारक व तआला, तुम्हें तुम्हारे हाल पर छोड़ देगा। तुम उसी में खुश हो गए हो, खुश रहो। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला करेगा क्या, वो बता दे रहा है मैं यर्तद्द मिनकुम अन दीनी फसौफ यातिल्लाहु बिकौम, अल्लाह तबारक व तआला एक कौम को खड़े करेगा। युहिब्बुहुम व युहिब्बूना, वो अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत करेगी, यानी वो कौम अल्लाह तआला से मोहब्बत करेगी और अल्लाह तबारक व तआला उस कौम से मोहब्बत करेगा। अज़िल्लतिन अलल मुमिनीन इज़्ज़तिन अलल काफिरीन, वो कौम मुसलमानों पर, अपने भाइयों पर, अपने मिलने जुलने वाले अहले ईमान पर बहुत नरम होगी और अहले कुफार पर, कुफ्र और शिर्क की जिंदगी गुजारने वाले कुफार मुशरिकीन पर बड़े सख्त होंगे। इज़्ज़तिन अलल काफिरीन, युजाहिदूना फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में जिहाद करेंगे। अल्लाह की राह में जिहाद क्या है, वक्त की जो जरूरत है वही जिहाद है। अभी आपसे क्या मुतालबा कर रहा है इस्लाम, वक्त पर आपसे क्या मुतालबा कर रहा है। अगर वक्त है उलमा बनाने का तो उलमा बनाना जिहाद है। अगर वक्त इंजीनियर और डॉक्टर बनाने का है, मुसलमानों को इंजीनियर और डॉक्टर की जरूरत है, वो वक्त उसके लिए वही जिहाद है। कभी खाना खिलाना भी जिहाद है, कभी तालीम हासिल करना जिहाद है, कभी नमाज पढ़ना भी जिहाद हो सकता है। नमाज पढ़ना तो अमल साल है, लेकिन कभी कभी मुसीबत के वक्त में, तकलीफ के वक्त में अपने नफ्स से जिहाद करके नमाज पढ़ना भी जिहाद हो सकता है। वक्त आपसे क्या मुतालबा कर रहा है उस वक्त वही जिहाद है। युजाहिदूना फी सबीलिल्लाह वला यखाफूना लौमत लाइम, और बहुत बड़ी बात अब कही, वला यखाफूना लौमत लाइम, मलामत करने वालों की मलामत से नहीं डरेंगे। ये सिफत बहुत अहम है और जिसके अंदर ये सिफत आई है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसी से दीन का काम लिया है। हमारे असलाफ, हमारे चाहे शहर के हों चाहे बाहर के हों, आप हमारे असलाफ की तारीख उठा करके देखिए। जामिया सल्फिया जो तामीर हुआ बना, आप उसकी तारीख खाली देख ली, मत जाइए इधर उधर, कितनी मुसीबतों से, कितनी तकलीफ से। क्यों? उनके अंदर यह सिफत थी, वला यखाफूना लौमत लाइम, हम मलामत करने वालों की मलामत से नहीं डरेंगे। हम आने वाले हर किस्म की आजमाइश का मुकाबला करेंगे जितना हम कर पाएंगे, जितना हमसे हो सकेगा। जो हमारे कुदरत में नहीं है उसका मालिक अल्लाह ताला है, लेकिन जहां तक हमसे हो सकेगा हम मुकाबला करेंगे। हम फितने फसाद का या जो भी सामने आजमाइश है हम उससे निपटने की कोशिश करेंगे। वला यखाफून लौमत लाइम ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह युतीही मन यशा, ये वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का फजल है जो अल्लाह तबारक व ताला जिसको चाहता है उसको देता है। ये सबको मिलता भी नहीं, ये बड़े खुशनसीब लोग हैं जिन्हें ये सब चीजें आता होती हैं। ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह युतीही मन यशा, ये वो फजल है अल्लाह तबारक व ताला का जो अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसे चाहता है उसको देता है। अपने अंदर ये सिफात पैदा कीजिए। इसमें ये बात कही गई है कि आप मलामत करने वालों की मलामत से नहीं डरेंगे, और यही काम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, यही काम सहाबा इकराम ने किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जितनी बार भी पाबंदी लगाई गई हरम में दाखिल होने की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा जाते थे। एक मर्तबा बाकायदा ओझड़ी रखी गई आपके गर्दन पे, उठ नहीं पा रहे थे। वाकया बहुत मशहूर है, आप जानते हैं, फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा दौड़े हुए जाती हैं और आपके गर्दन से ओझड़ी हटाती हैं और कहते हैं हमारे अब्बा के साथ ये किसने कर दिया। कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने के लिए अबू जहल पढ़ता है, कभी अबू लहब कहता है, अल्लाह तबारक व ताला उसका जवाब देता है, तब्बत यदा अबी लहब व तब, के अबू लहब के दोनों हाथ हलाक हो गए, व तब और वो भी हलाक हो गया। वादा जो होता है अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से ये जरूर आएगा, आज का जमाना हो, पहले का जमाना हो, या आने वाला कितना भी खराब और अच्छा वक्त हो जाए, ये आप ईमान रखिए कि अल्लाह तबारक व ताला की मदद जरूर ब जरूर आएगी। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला उन लोगों को मदद भेजता है, उन लोगों पर ख्याल करता है जो लोग इन सिफात से मुत्तसिफ हों। ये सिफात हमने अंदर लाना पड़ेगा। तो मेरे भाइयों, वक्त का जो बहुत बड़ा मसला है अभी आज के दौर का, वो है इस्लाम का दिफा करना, सुन्नत का दिफा करना, कुरान का दिफा करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन का दिफा करना। ये बहैसियत मुसलमान होने की हमारी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है।
अगर इस काम को हम नहीं करेंगे तो ऐसी सूरत में आप सिर्फ शिकवा शिकायत करते रह जाएंगे, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं। आप सियासी तौर पर कुछ करें ना करें, लेकिन इल्मी तौर पर आलिम होने की हैसियत से, पढ़े लिखे होने की हैसियत से और एक बावकार और जिम्मेदार मुसलमान होने की हैसियत से आपको दिफा करना चाहिए, हमें दिफा करना चाहिए। आज ही नहीं या कल गुजरा हुआ नहीं, आने वाले एक दो दिन तक नहीं, बल्कि हमेशा हमारी एक टीम ऐसी होनी चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कुरान मुकद्दस में, उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा, अपने रब की जानिब हिकमत से बुलाओ। सिर्फ यही रोजा नमाज के लिए बुलाओ, बाकी कोई चैप्टर नहीं रह गया है। सारे चैप्टर हर चीज के लिए आप हिकमत से बुलाइए लोगों को। और अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाया कि उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन, मुआइज़ा हसना होना चाहिए और अगर झगड़ा भी कर लो, जादिल जिदाल के माने झगड़ा आता है और कभी कभी मुनाजरे के माने में भी ये लफ्ज इस्तेमाल होता है, बहस के माने में भी इस्तेमाल होता है, तो अगर बहस करो व जादिल हम बिल्लती ही हसन, तो बहस भी बेहतरीन अंदाज में होनी चाहिए। बहस में भी ऐसा ना हो कि आप अपनी लिमिट को पार, बहस भी हो तो एक अच्छे अंदाज में होनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में इशारा फरमाया कि वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदउना इलल खैर, तुम में से एक उम्मत ऐसी होनी चाहिए जो खैर की तरफ लोगों को बुलाए। खैर क्या है? खैर बहुत सारी चीजों को कहा जाता है, नेकियां किसी एक चीज का नाम नहीं होता, किसी दो तीन चीज का नाम नहीं होता, वो बहुत सारी चीजों का नाम होता है। उन्हीं नेकियों में से एक नेकी ये भी है, इस्लाम का दिफा। यानी एक कौम, हमारी एक जमात ऐसी होनी चाहिए, हमारी एक जमात उलमा की है, एक जमात ऐसे ही दुनियावी काम करने वालों की है, एक जमात सोशल सर्विसेज करने वालों की, जो मुसलमानों में मसाइल हैं उनको हल करने वाली है। उसी तरीके से एक जमात ऐसी भी होनी चाहिए जो अद्दफा अनिल इस्लाम का काम करे, इस्लाम के ऊपर उठने वाले एतराजात का फौरन जवाब दे, जल्द अज जल्द जवाब दे, देर ना करे, ताखिर ना करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11 बीवी थी, अब उस पर मजाक उड़ रहा है, अब आप बताइए क्यों थी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 साल की लड़की से शादी की आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, हो रहा है मजाक हंसी खेल हो रहा है, आप उसका जवाब दीजिए। आज मीडिया का दौर है, इतनी सी बात कितनी जल्दी सब तरफ फैल रही है, आपको पता है कितनी जल्दी लोग इस्लाम से बदगुमान हो रहे हैं। इस्लाम अल्लाह का है, वो अपना काम कर लेगा, आपकी जरूरत नहीं है। ये मत समझो कि आप करोगे तभी होगा, अल्लाह तबारक व तआला अपना काम करता रहेगा जैसे 1400 साल से कर रहा है, उसमें कोई कमी आने वाली नहीं है। कोई और खड़ा होगा, वो बैठेगा, कोई तीसरा खड़ा हो जाएगा। ये अल्लाह का काम है, ये दीन का काम है, ये इलाहल आलमीन का काम है, वो अपना करता रहेगा। लेकिन हमारी आपकी जो जिम्मेदारी तय की गई है उस पर हम कितने खरे उतरते हैं वो हमें देखने की जरूरत है। तो एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो एतराजात का जवाब देती रहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई कहता है पागल दीवाने थे, आजकल ऐसा ट्रेंड चल रहा है, एक दो लोग हैं जिनका दिमाग खराब है इधर कई महीनों से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बेजा एतराज, जो कभी किसी ने एतराज नहीं किया वो एतराज अब हो रहा है। तो ऐसे एतराजात का जवाब देना कि नहीं, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीवाने नहीं थे, मजनू नहीं थे, पागल नहीं थे, हमारे नबी का दिमागी तवाज़ुन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर था। उसको हमें साबित करना है, उस पर हमें रिसर्च करना है, उस पर हमें पढ़ाई करना है, मुताला करना है, मुताला करके निकाल निकाल करके दिखाना है, हमें साबित करना है कि नहीं ऐसा नहीं है जैसा तुम कह रहे हो, ये हमें काम करना है। बाकी फितना फजा लड़ाई झगड़े की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन एक इल्मी जवाब, एक इल्मी तौर पर जो भी एतराजात होते रहे उनका हमें काम करना चाहिए। और बड़े अफसोस की बात है, इस पर कोई काम नहीं हो रहा है, ढंग से कोई काम नहीं हो रहा है। अगर कोई जवाब देने वाला है भी तो वो गाली से जवाब दे रहा है, वही फंस जाता है उल्टा, वही उल्टा फंस जाता है। इल्मी जवाब का काम अच्छे से नहीं हो रहा है, इस पर हमें गौर करना चाहिए, इस पर हमें सोचना चाहिए कि हम अपने नबी के लिए, अपने दीन के लिए क्या कर सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला जैसे हमें दीन की दौलत अता फरमाया है, वैसे उसकी हिफाजत की तौफीक अता फरमाए और उस पर उठने वाले एतराजात का जवाब देने वाला हमें बनाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन जब तक हम लोगों को इस दुनिया में जिंदा रख, इस्लाम पर और ईमान पर जिंदा रख, जो नेमत तू हमें अता फरमाया है वो हमेशा मरते दम तक हमारे पास रहने की तौफीक अता फरमा। ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। ये अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों को एक कर दे, नेक कर दे, मुत्तहिद कर दे, जो भी इख्तलाफात हैं तो तमाम इख्तलाफात को खत्म फरमा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जब तक हमें इस दुनिया में जिंदा रख, इस्लाम और ईमान पर, और जब हमारी वफात का वक्त है तो खात्मा बिल खैर फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो लोग यहाँ पर बेयारो मददगार हैं, मुसीबतों में घिरे हुए, उनकी मुसीबतों को दूर कर दे और उनकी परेशानियों को हल कर दे। जो लोग बे औलाद हैं तो उन्हें साहिब औलाद कर दे। जो लोग आजमाइशों में घिरे हैं तो उनकी आजमाइश से रिहाई नसीब अता फरमा। अल्लाह तबारक व तआला जो लोग बीमार हैं उन्हें शफायाबी अता फरमा।
जब तक हमें इस दुनिया में जिंदा रख, इस्लाम की तालीमात को बढ़ाने वाला, नशो इशात करने वाला, इस्लाम को फैलाने वाला बनाकर जिंदा रख, और जब हमारे वफात का वक्त आए तो हमें खात्मा बिल खैर अता फरमा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वफात अता फरमा। आमीन या रब्बिल आलमीन। अकुल कौली हाजा वास्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्बिन फस्तगफिरूहु इन्नहु वल गफूरुर रहीम। الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكره واصيلا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العزيز الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.